नमस्कार दोस्तों, मैं अम्बुज आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों ये जो स्क्रीन पे आपके रिज़ल्ट दिख रहा है ये इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप सी का 2014 का रिज़ल्ट है। इसकी जो कट ऑफ गई थी पिछली बार वो 97.77% गई थी जनरल के लिए। तो एग्ज़ाम तो सभी का हो चुका है, टाइपिंग बची है, तो मैं यहाँ पे सिर्फ टाइपिंग की बात करूँगा। तो अगर आप इसमें इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट और हिंदी टाइपिंग टेस्ट के मार्क्स देखें तो आप देख पाएंगे कि इंग्लिश में जो मार्क्स मिले हैं टाइपिंग टेस्ट में उसके अकॉर्डिंग हिंदी के जो मार्क्स हैं वो बहुत कम हैं, और कुछ लोग के मार्क्स अगर आप देखेंगे इसमें तो माइनस में भी हैं। तो अब सवाल ये उठता है कि टाइपिंग में नेगेटिव मार्क्स क्यों, इसका रीज़न क्या है। अच्छा, बहुत लोग ये समझते हैं कि बैक स्पेस यूज़ करने से ये जो मार्क्स हैं वो नेगेटिव में चले गए हैं, तो अभी भी ये डाउट्स बहुत लोगों के मन में है। तो इस वीडियो को मैंने पूरा एनालाइज़ करके बैक स्पेस और ये नेगेटिव मार्क्स जो मिले हैं पिछली बार उनको एनालाइज़ करके वीडियो मैंने बनाया है। तो इस वीडियो को अंत तक देखें, सारे डाउट जो नेगेटिव मार्क्स को लेकर के हैं पिछली भर्ती इलाहाबाद हाई कोर्ट की, तो वो आपका क्लियर हो जाएगा। और उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों आइए देखते हैं क्या रीज़न्स थे कि पिछली भर्तियों में नेगेटिव मार्क्स मिले लोगों को। दोस्तों जो पिछली भर्ती आई थी वो आई थी 2014 में, ठीक है। आज है 2018, मीन्स 4 साल पहले की बात है। तो उस समय जब ये मंगल फॉन्ट आया था तो सबसे बड़ी चीज़ जो लोगों में थी वो ये कि अवेयरनेस की बहुत कमी थी। मीन्स लोगों को फ़ॉन्ट क्या होता है कोई भी आइडिया नहीं था। मैं खुद की अपनी बात करूं तो मेरा खुद रिज़ल्ट आया था उस बीच यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर का, जो 2013 की भर्ती आई थी। तो और मेरी अच्छी खासी स्पीड भी उसमें बन गई थी। दोस्तों जब रिज़ल्ट आया था फर्स्ट स्टेज का, उसके 2 हफ्ते बाद टाइपिंग होनी थी और उसमें फ़ॉन्ट उसने मांग लिया था मंगल इनस्क्रिप्ट। मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था कि क्या होता है। मैं ये सोचता था कि टाइपिंग एक ही होती है, जो कि उस समय भी लोग यही समझते थे कि टाइपिंग जो होती है वो फ़ॉन्ट एक ही होता है। अगर हम एक टाइपिंग सीख लें तो हम कोई भी टाइपिंग एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो उस वक्त जो है लोग बिल्कुल भी अवेयर नहीं थे कि कोई मंगल फॉन्ट में, मतलब मंगल फॉन्ट जो है कुर्ती देव से अलग होता है, क्योंकि उस समय कुर्ती देव ही ज़्यादा यूज़ में थी। किसी भी आप टाइपिंग सेंटर पे जाओ तो वहाँ पे जो है कुर्ती देव ही सिखाते थे। तो सबसे बड़ा रीज़न यही था कि लोग अवेयर नहीं थे और एक हफ़्ता ही उन्हें मिला था टाइपिंग देने के लिए, जिसकी वजह से वो सीख भी नहीं पाए थे। तो वो वहाँ पर टाइप नहीं कर पाए हिंदी, इस वजह से उनके मार्क्स जो है, अच्छा उन्होंने टाइप भी किया होगा तो भाई मंगल तो एकदम अलग था, उन्होंने बैक स्पेस बहुत यूज़ किया होगा और फिर स्पीड भी कुछ नहीं, तो इस वजह से उनके मार्क्स जो हैं वो चले गए थे नेगेटिव में। तो और बैक स्पेस को लेकर के बहुत लोगों ने व्यूज़ अपने रखे हैं, बहुत से चैनल ने अपने व्यूज़ रखे हैं, और मैं भी आपको एक बार फिर बताऊंगा कि बैक स्पेस का यूज़ जो होता है, बैक स्पेस का यूज़ करने से सिर्फ और सिर्फ आपकी टाइपिंग स्पीड में ही फ़र्क पड़ता है, बाकी एक्यूरेसी पे उसका कोई भी लेना देना नहीं है। तो जो सबसे मेन रीज़न था नेगेटिव मार्क्स का वो यही था कि लोग अवेयर बिल्कुल नहीं थे। पहली चीज़। दूसरा ये कि उन्हें टाइपिंग या तो बिल्कुल नहीं आती होगी, तो उन्होंने जितना भी लिखा होगा उसको मतलब गलत ही लिखा होगा, ठीक है। इस वजह से मार्क्स नेगेटिव में गए, बाकी और कोई रीज़न नहीं है। तो मैं आप लोगों से बस यही कहूँगा कि आप जो है फिर सिर्फ और सिर्फ टाइपिंग पे फोकस रहें। आई होप कि आप सभी की टाइपिंग बहुत अच्छी चल रही होगी। और फिर मैं यही कहना चाहूँगा कि आप स्पीड पे ध्यान ना दे करके सिर्फ और सिर्फ एक्यूरेसी पे ध्यान दें, क्योंकि बहुत लोग क्या कर रहे हैं कि स्पीड पे ही ध्यान दे रहे हैं, हमें 40-50 स्पीड आ जाए। दोस्तों उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। हाई कोर्ट ने जो मांगा है 25 वर्ड पर मिनट इन हिंदी एंड 30 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश विद एक्यूरेसी 100%, अगर ये आप अचीव कर लेते हैं तो आपकी 50 आउट ऑफ 50। अगर आप इसके नीचे जाते हैं तो मार्क्स आपके रिड्यूस होना शुरू हो जाते हैं। आप कहीं से भी टाइपिंग में बाहर नहीं होंगे। अगर आपकी मान लीजिए स्पीड 22 ही आ रही है, एक्यूरेसी 95 ही आ रहा है, तो आप डिस्क्वालीफाई नहीं होते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको उसमें नंबर मिल जाएगा। तो बिल्कुल निश्चिंत रहें और अपनी टाइपिंग को आप जो है बहुत ही अच्छे से करें। बेस्ट ऑफ लक फॉर नेक्स्ट स्टेज। जय हिंद, जय भारत।